हे गाइस, वेलकम टू एजुकेशन की 86। आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज बिहार से जुड़ी हुई एक और अच्छी खबर लेकर आए हैं जो कि जुड़ी हुई है बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी से। जी हाँ दोस्तों, जिन कैंडिडेट ने इस फील्ड में आके अपना एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का एग्जाम दिया था उन छात्रों के लिए एक गुड न्यूज़ है कि यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट का डेट अनाउंस कर दिया गया है। तो जो भी मेरे भाई बंधु इसका एग्जाम दिए हैं वो इस वीडियो को जरूर देख लें, क्योंकि कब होगा उसका एग्जाम टाइपिंग टेस्ट का वो सारी चीज़ें हम बताएंगे और क्या गलती नहीं करनी है आपको यहाँ पे, और कौन सी प्रमाण पत्र, जी हाँ, आपके कौन कौन से प्रमाण पत्र आपको लेकर जाने होंगे आपके इस टाइपिंग टेस्ट के दौरान। दोस्तों, इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, हम सारी जानकारी देंगे और आपको बता दें कि बिहार से जुड़ी हुई हर वो खबर, चाहे वो एजुकेशन से हो, चाहे वो आपके जॉब रिलेटेड हो, वो सबकी खबर आपको सबसे पहले लाकर देते हैं अपने चैनल के माध्यम से। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जी हाँ दोस्तों, चैनल पे आते ही रेड कलर के इस बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करते ही एक बेल का नोटिफिकेशन आता है, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों, बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। और देखिए दोस्तों, कल एक जो न्यूज़ मैंने डाली थी, बिहार विधानसभा का रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। तो जिन भी छात्रों का अगर नहीं ओपन हो रहा है तो वो प्लीज़ अपना लॉगिन आईडी और अपना DOB मुझे मैसेज करेंगे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे, जो कि अबाउट में मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर दे रखा है। तो जिनका भी अगर बिहार विधानसभा का रिजल्ट आया है वो प्लीज़ अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर और पासवर्ड, जो कि उनका डेट ऑफ बर्थ होता है, वो दीजिएगा। मैं यहाँ से ओपन करके उनको बता सकता हूँ, ठीक है। तो ये एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी है, तो इस वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा आप लोग बहुत ही ध्यान से। चलिए, अब मैं आपको लेकर चलता हूँ इसकी ऑफिशियल न्यूज़ पे, जो कि निकली हुई थी प्रभात खबर में। जी हाँ दोस्तों, प्रभात खबर की एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ आई है कि जो भी कार्यपालक सहायक भर्ती के लिए अप्लाई किए हुए थे उनका 28 जनवरी से लेकर 1 फरवरी तक टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है। ये इंपॉर्टेंट डेट थे जो कि मैंने आपको बता दिए। अब इनसे जुड़ी हुई कुछ तथ्य जो बातें हैं वो ये हैं कि देखिए, कार्यपालक सहायक भर्ती के लिए 28 से लेकर 1 फरवरी तक टाइपिंग टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। गुरुवार को जिलाधिकारी कुमार रवि, जी हाँ, कुमार रवि ने बताया है कि मिशन निदेशक और बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी, जो कि सामान्य विभाग प्रशासन विभाग है, के निर्देश के आलोक में विभिन्न रिक्तियों पर आवेदन जो आमंत्रित किए गए थे वो लगभग 66,582 आवेदन आए हुए हैं। प्रथम चरण में 11,441 अभ्यर्थियों को हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट के लिए 28 जनवरी से 1 फरवरी तक बुलाया गया। आपको पता होना चाहिए कि ये हिंदी और अंग्रेजी है, तो गलती यहाँ पे ये मत कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट जब भी स्टूडेंट देने जाते हैं वहाँ पे एक ही गलती होती है। जो उनके जो टाइपिंग करने के लिए दिए जाते हैं वो स्पीड उनकी तो बनी रहती है हिंदी में टाइप करने की। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं, या फिर बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जिनको इंग्लिश में ही टाइपिंग करनी बहुत सफिशिएंट होता है। तो यहाँ पे दोनों आपके टाइपिंग टेस्ट होंगे, तो गलती से भी हिंदी में लिखने की कोशिश मत कीजिएगा, ठीक है। उसको अगर हिंदी में है तो हिंदी में लिखिएगा, इंग्लिश में है तो इंग्लिश में ही लिखिएगा। यहाँ पे बता दूँ, मैं इसलिए बार बार इस पे पॉइंट पे आपको बता रहा हूँ क्योंकि ऐसी गलती वहाँ पे होती है, और ये गलती अगर आपने एक बार करके आ गए तो आपका वहाँ से रिजेक्शन ही होगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा आप लोग बस, ठीक है। अब देखिए, अभ्यर्थी ने अपने साथ क्या क्या ले जाना है ये आपको बता दूँ मैं। तो देखो, आपको अपना पहचान पत्र, कोई भी आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर आपका जो वोटर कार्ड होता है उसको ले जाना है। जैसे आधार कार्ड हो गया, निर्वाचन फोटो पत्र जो होता है, पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस भी चलेगा, पैन कार्ड, पासपोर्ट या फिर अन्य प्रमाणित फोटो युक्त पहचान पत्र जो कि स्वयं अभी प्रमाणित छायाकृति के साथ बनाए जाएंगे, हुआ है वही चाहिए उनको वहाँ पे। एवं 2 रंगीन अद्यतन पासपोर्ट साइज फोटो भी ले जाना है। देखिए, 2 फोटो ले जाना है आपको, ये ध्यान रखिएगा। ये सब गलतियाँ बिल्कुल मत कीजिएगा। ये सब सारी चीज़ें ना एक बार एक कागज़ पे नोट कर लीजिएगा और इन सब चीज़ों को ही वहाँ पे लेके जाना है, ठीक है। जिसके पृष्ठ भाग पर नाम अंकित हो साथ में अनिवार्य है, यानी कि जो आप फोटो देंगे उसके नीचे जो है आपका यहाँ पे नेम होना चाहिए, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ऐसी फोटो आपको लेके जाना है। प्रथम चरण में कार्यपालक सहायक के पैनल निर्माण के लिए आमंत्रित 11,441 अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट उनके मैट्रिक परीक्षा के प्राप्तांक अंक के आधार पर तैयार की गई है। तो ये जो है आपका रिजल्ट घोषित किया गया है आपके मैट्रिकुलेशन वाले जो आपके जो यानी 10th पास जो कैंडिडेट हैं उनके बेस पे, ठीक है। तो ये एक जानकारी देनी थी आपको मुझे कि इसका डेट अनाउंस हो चुका है 28 तारीख से। सभी
छात्र जो हैं अपने पटना में जाके इनसे यहाँ पे कुमार रवि जो जिलाधिकारी हैं वहाँ पे उनके निदेशकालय में, वहाँ पे उनके ऑफिस में जाके आप लोग वहाँ पे अपना मिल सकते हैं, क्योंकि उसी के अधीन यहाँ पे इन लोगों ने बुलाया है कुल 66,582 पदों के लिए। आप लोग इसका जो जानकारी है इसके सोसाइटी सुधार मिशन वाले जो आपका वेबसाइट है, मैं उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में भी, वहाँ से जाके भी आप एड्रेस निकाल सकते हैं अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही था। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि उन छात्रों का भी एग्जाम टाइपिंग टेस्ट ना छूटे जिन्होंने ये निकाला है। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक करें ना करें शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने ग्रुप्स, अपने व्हाट्सएप में। चलिए आज के लिए इतना ही था। हमारे साथ यहाँ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।